Good morning, students. This is your physics class, and we are doing the chapter motion. So, what we have discussed till now, we have learnt about velocity, distance, displacement. So, what is the formula for velocity? Displacement upon time. The same formula we will use for speed. Then it will be speed is equal to distance divided by time. Distance divided by time. Then what is the formula for distance or displacement? Velocity multiplied by time. What is the formula for time? This formula will help us while calculating some numerical problem, while solving some numerical problem. Distance upon velocity. So simple, we can transfer this quantity from here to here. So time is equal to distance divided by speed, or we can say velocity. So what is the average velocity? So we can calculate average velocity for non-uniform motion. For non-uniform motion, it is total distance divided by total time. But if the object is moving with same velocity or increase in velocity is same, means in uniform motion. So or uniform acceleration. While uniform acceleration, we will use this formula. Final velocity plus initial velocity divided by 2. Uniform acceleration ke liye. What is acceleration? Final velocity minus initial velocity divided by time. Means change in velocity with the time is known as acceleration. Then we have done their SI unit. So SI unit of acceleration is meter per second square. What is the SI unit of speed or velocity? Meter per second. And we have already discussed the numerical based on these formulas. So now today's topic is distance time graph, or we can say displacement time graph, and speed time graph or velocity time graph. So students, today we will discuss about graph. So before going to this topic, you must have some basic knowledge about the graph. As you have learned in mathematics, what are graphs? There are two axes. There are two axes, x-axis and y-axis. So on the right, when x-axis and y-axis bisect at a point, that point is known as origin. That point is known as origin. So x-axis from the right side of the origin is x-axis. From the left side of origin, it is minus x-axis, or you can say x dash. Above the origin, means in a vertical direction, above the origin it is y axis, and below the origin it is negative y axis. So ab hum is graph ko jab hum karenge, to ye basic knowledge aapke paas hona chahiye ki graph ko kis tarah se represent kiya ja sakta hai. So graph ki representation ke liye ab bahut sare graph humne mathematics mein kiye honge, bar graph, pie graph ya pie chart jisko aap kehte the, theek hai? To is tarah ya pictograph. तो इस तरह के ग्राफ आप लोगों ने ऑलरेडी किए हुए हैं, बट आज जो हम करेंगे वो करेंगे डिस्टेंस टाइम ग्राफ एंड स्पीड टाइम ग्राफ। बट बेसिक इंफॉर्मेशन वही रहेगी जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए हम रखते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सो व्हाट इज द डिस्टेंस टाइम ग्राफ? सो डिस्टेंस टाइम ग्राफ किसे कहेंगे हम? व्हाट इज द डिस्टेंस टाइम ग्राफ? डिस्टेंस टाइम ग्राफ, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिस्टेंस एंड टाइम इज नोन एज डिस्टेंस टाइम ग्राफ। सो व्हेन वी रिप्रेजेंट distance and time on graphical axis, that is known as distance time graph. So we will discuss about object at rest. So jo object at rest, iske liye distance time graph hum plot karenge. Then uniform motion mein ye distance time graph hum plot karenge. Then non uniform motion. So let's start with the first topic, object at rest. When object at rest, what is the meaning of this? Object at rest means object is not moving, but time is constantly changing. Okay, so first we plot the axis of the graph. This is the x axis and this is the y axis. So we will take time along the x axis. So we will take time along x axis. Time along x axis. तो जिस भी तरह का हमारा ग्राफ रहेगा, हर एक ग्राफ में जो एक्स एक्सिस है दैट इज फिक्स्ड फॉर टाइम। सो टाइम विल बी रिप्रेजेंटेड बाय द
x-axis. This is our origin. Next, if we are taking the distance time graph, what is the another quantity? Distance is the another quantity. That quantity will be represented by the y-axis. That quantity will be represented by the y-axis. So we will write distance here. So distance is taken along the y-axis. Distance or displacement. Distance or displacement. दोनों के लिए ग्राफ जो है बिल्कुल सेम रहेंगे. So x axis के along we will take time axis. तो time axis को कहाँ पे माना हमने? x axis पे. और जो y axis है उसको किसके लिए माना हमने? Distance या displacement के लिए. Clear है बेटा? तो ये बात सबसे पहले याद रखनी है कि जिस तरह से हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मैथमेटिक्स में करते थे सेम रहेगा. तो x axis के along हमेशा ही क्या रहेगा? टाइम रहेगा. अब ये नेगेटिव वाली एक्सिस यहाँ पे क्यों नहीं लेते हम? क्योंकि टाइम कभी भी माइनस में नहीं हो सकता. तो इसीलिए इस नेगेटिव एक्सिस को यहाँ पे हम इंक्लूड नहीं करेंगे. इसी तरह से जब डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस भी कभी नेगेटिव नहीं हो सकता. तो ये वाली वैल्यू भी हम नहीं लेंगे. तो क्या बचेगा हमारे पास? ओरिजन, जहाँ पे एक्स एक्सिस और यानी कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन कट करती है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस. तो वो रहेगा ओरिजन, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट जहां से हम चलेंगे. x एक्सिस के अलोंग किसको प्लॉट करेंगे? टाइम को प्लॉट करेंगे. y एक्सिस के अलोंग किसको प्लॉट करना? हमने डिस्टेंस को प्लॉट करना है. तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन या फिर प्लॉटिंग ऑफ डिस्टेंस एंड टाइम बाय ग्राफिकली इज नोन एज डिस्टेंस टाइम ग्राफ. डिस्टेंस टाइम ग्राफ. अब जिस तरह से मैथमेटिक्स में आप लोग करते हैं कि कोई भी अगर ग्राफ हमें ड्रॉ करना है तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए. तो वो कौन सी बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए? एक डिस्टेंस के बारे में हमें पता हो, टाइम की न्यूमेरिकल वैल्यू हमारे पास हो, ठीक है. तो उसके लिए हम ग्राफ लोड करते हैं. तो मैं कोई एक एग्जांपल में लेता हूँ, ठीक है. किसके लिए? फर्स्ट पोजीशन कौन से हम कर रहे हैं? ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. सपोज कीजिएगा टाइम हमारे पास है, यहाँ पे गिवन है. एक टेबल में प्लॉट कर लेता हूँ, ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पे, ताकि उसकी हेल्प से हम इसको ड्रॉ करें, ठीक है. तो दिस इज द डिस्टेंस. डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को हम एस से डिनोट करते हैं और टाइम को टी से डिनोट करते हैं. टाइम इज गिवन इन सेकेंड, डिस्टेंस इज गिवन इन मीटर, राइट. तो लेट्स टेक सम वैल्यू. सबसे पहले टाइम की वैल्यू लेते हैं. लेट आफ्टर 1 सेकेंड, आफ्टर 2 सेकेंड, आफ्टर 3 सेकेंड, आफ्टर 4 सेकेंड एंड सो ऑन. टाइम इज चेंजिंग. टाइम तो कभी रुकता नहीं है, टाइम तो चलता रहेगा. बट ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. सबसे पहले हम किसके लिए कर रहे हैं? ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. द ग्राफ ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ फॉर द ऑब्जेक्ट एट रेस्ट. ऑब्जेक्ट एट रेस्ट का क्या मीनिंग है? सपोज करो जब हमने ऑब्जेक्ट को देखा तो वो ऑलरेडी 4 मीटर पे था, 4 मीटर 1 सेकेंड के बाद वहां पे वो खड़ा हुआ है. 2 सेकेंड के बाद भी कहां पे है वो? 4 मीटर पे ही है. इट डज नॉट चेंज इट्स पोजिशन विद रिस्पेक्ट टू द सराउंडिंग. रिमेंबर द डेफिनेशन ऑफ रेस्ट. रेस्ट, वट इज रेस्ट? वेन एन ऑब्जेक्ट डज नॉट चेंज इट्स पोजिशन विद रिस्पेक्ट टू अ रेफरेंस पॉइंट. This is our reference point. Origin is known as a reference point. When object does not change its position with respect to a reference point or a fixed point, it is said to be at rest. So that condition we are discussing. So object is initially at 4 meter. After 2 seconds, it is at 4 meter. After 3 seconds, it is at 4 meter. After 4 seconds, it is at 4 meter. Okay. So now load this information. So plot this information. Let this is 1 second, this is 2 second, 3 second, 4 second and so on. So let this is 2 meter, 4 meter, 6 meter. ठीक है, we are having some value like this. ठीक है, आप किसी भी तरह की numerical value आप ले सकते हैं. Suppose कीजिएगा कि 1 after 1 second, where is object? 4 meter. After 2 second, where is object? 2 meter. After 3 second, object position 4 meter. ठीक है? After 4 second, object की position कहाँ पे? 4 meter. So time is changing, but position is not changing. तो कौन से किस quantity की बात हम कर रहे हैं? Rest पे. Object कहाँ पे है? Rest पे. So जब हम इसको join करेंगे, so the graph will be like this. Graph will be like this. So this is the representation of distance and time. So किसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं? रेस्ट पे. अब कैसे पता लगा रेस्ट पे है? इस ग्राफ को देख के हम बता सकते हैं कि 1 सेकंड के बाद ऑब्जेक्ट की पोजीशन 4 मीटर, 2 सेकंड के बाद ऑब्जेक्ट की पोजीशन
4 मीटर, 3 सेकंड के बाद ऑब्जेक्ट की पोजीशन 4 मीटर, 4 सेकंड के बाद ऑब्जेक्ट की पोजीशन 4 मीटर. ऑब्जेक्ट इज नॉट चेंजिंग इट्स पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू द रेफरेंस पॉइंट. दिस इज द रेफरेंस पॉइंट, दिस इज द पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट. एंड व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन रेफरेंस पॉइंट एंड द पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट? 4 मीटर. इट इज एट कंटिन्यूअसली एट 4 मीटर बट टाइम इज चेंजिंग. This type of situation is known as object is at rest. So this is a graphical representation when object is at rest position. Object is at rest position. So graph किस तरह से आया भाई हमारे पास? बताइएगा. Graph when object is at rest position, graph यानी कि distance time graph is a parallel line. Parallel line किसके साथ? Time axis के साथ. आप देख सकते हैं. It is a parallel line to the x axis. और x axis पे क्या लिया हमने? टाइम लिया. तो हम इसके बारे में लिख सकते हैं ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट तो हम लिख देंगे डिस्टेंस टाइम ग्राफ. इसको एसटी ग्राफ से भी हम रिप्रेजेंट करेंगे. एसटी ग्राफ, डिस्टेंस टाइम ग्राफ या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ. एस स्टैंड फॉर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, टी स्टैंड फॉर टाइम. तो एसटी ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन, इज ए स्ट्रेट लाइन. एसटी ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू टाइम एक्सिस. तो टाइम एक्सिस के पैरेलल रहेगी, पैरेलल टू टाइम एक्सिस. क्लियर है बेटा? तो फिर से ध्यान से देखिएगा. हमारे पास अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पोजीशन पे है तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ किस तरह से आएगा, कैसी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगी? तो देखिएगा, जब हमने इस इंफॉर्मेशन की हेल्प से इस ग्राफ को प्लॉट किया तो वो कैसा आया? इज ए स्ट्रेट लाइन. ओके, इट इज ए स्ट्रेट लाइन बट पैरेलल टू द टाइम एक्सिस, क्योंकि एक्स एक्सिस पे क्या लिया हमने? टाइम लिया है. तो इट इज पैरेलल टू द टाइम एक्सिस. अगर इस तरह का हमारे पास एसटी ग्राफ आता है तो उस एसटी ग्राफ को देख के हम बता सकते हैं ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. तो दोनों तरफ से क्वेश्चन आएंगे. अगर आपसे पूछा जाए प्लॉट एसटी ग्राफ व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट, तो यू हैव टू प्लॉट दिस एंड राइट दिस इंफॉर्मेशन. एसटी ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू द टाइम एक्सिस. ये जो दो लाइनें मैंने लगाई है इसका क्या मीनिंग रहता है मैथमेटिक्स में? पैरेलल, पैरेलल टू द टाइम एक्सिस. और अगर एक ग्राफ हमें बना के दिया हुआ है ऑलरेडी और उसके बारे में पूछा जाए व्हाट डज दिस रिप्रेजेंट, वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? एक पैरेलल लाइन किसको रिप्रेजेंट कर रही है अगर वो टाइम एक्सिस के साथ है डिस्टेंस टाइम ग्राफ में? वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है? ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. तो रिवर्स में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं. क्लियर है? चलिए बेटा सेकंड पे चलते हैं, सेकंड ग्राफ पे चलते हैं. हमारे पास सेकंड ग्राफ कौन सा है हमारे पास? व्हेन ऑब्जेक्ट इज इन यूनिफॉर्म मोशन. ठीक है, सो एसटी ग्राफ फॉर यूनिफॉर्म मोशन. एंड व्हाट इज यूनिफॉर्म मोशन? वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट यूनिफॉर्म मोशन. यूनिफॉर्म मोशन मीन डिस्टेंस equal distance changing in equal interval of time. Equal distance changes with equal interval of time. So we can plot the distance time graph like this. This is our time axis. X axis is the time axis. And what is this? This is the distance or displacement axis. So I am writing symbol here distance. S represents the distance or displacement. Distance or displacement कहाँ पे रहेंगे? Along the y axis. तो जब भी हम अब plot करेंगे तो उसमें x और y axis में नहीं लिखूंगा. X axis पे हमेशा क्या लिखेंगे हम? Time. और y axis पे क्या लिखेंगे? Distance. Distance or displacement. So here distance or displacement. This is our origin. और origin को आप क्या कह सकते हैं? This is origin or reference point. Reference point. Origin or reference point. और फिक्स्ड पॉइंट जो मोशन के लिए हम डेफिनेशन में भी रखते हैं कि विद रिस्पेक्ट टू अ रेफरेंस पॉइंट. तो दिस इज अ रेफरेंस पॉइंट. सो लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. कोई भी टेबल हम फिर से प्लॉट कर लेते हैं इसके लिए यूनिफॉर्म मोशन के लिए. तो यहाँ पे हमारे पास क्या है? डिस्टेंस है मीटर में और टाइम है सेकेंड के अंदर. ठीक है, फिर से वही इंफॉर्मेशन लेते हैं. आफ्टर 1 सेकेंड, आफ्टर 2 सेकेंड, आफ्टर 3 सेकेंड, after 4 seconds, after 5 seconds. Okay, so what will happen? If object is in uniform motion, it will
covered equal distance in equal interval of time. Equal distance in equal interval of time. अब time interval हमारे पास क्या है? One second. One second के अंदर equal amount में distance जो है वो change होना चाहिए. तो किस तरह का example हम ले सकते हैं? Suppose कीजिएगा कि car या आप bike आप चला रहे हैं. One second में वो 2 meter travel करता है. Next one second में वो कितने meter travel करता है? 2. तो 2 + 2 = 4 meter पे चला जाएगा. नेक्स्ट 1 सेकंड के अंदर भी वो कितने मीटर ट्रेवल करता है? 2 मीटर. तो वो 6 मीटर पे चला जाएगा. नेक्स्ट 1 सेकंड के अंदर वो 2 मीटर ट्रेवल करता है तो वो 8 मीटर पे होगा. नेक्स्ट 1 सेकंड के अंदर वो 2 मीटर ट्रेवल करेगा तो कहां पे होगा? 10. तो 2, 4, 6, 8, 10. तो आप देख पा रहे हैं कि 1 सेकंड के अंदर इतना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं 2 मीटर. फिर नेक्स्ट भी 1 सेकंड डिस्टेंस ट्रेवल इज 2 मीटर. नेक्स्ट 1 सेकंड डिस्टेंस ट्रेवल इज 2 मीटर. नेक्स्ट 1 सेकंड डिस्टेंस ट्रेवल इज 2 मीटर. So we can say equal distance is covered by an object in equal interval of time. If equal distance traveled in equal interval of time, that is uniform motion. Object is moving, traveling equal distance in equal interval of time means we are discussing about uniform motion. Uniform motion के लिए. So uniform motion में क्या रहेगा भी हमारे पास? Let's plot this graph. This is 1 second. This is 2 second. 3 second. 4 second and 5 second. So when you plot this graph on a graph paper, okay, graph paper पे क्योंकि वो equal division वहाँ पे हमारे पास given होती है, तो exact graph आपके पास आएगा, ठीक है? तो graph paper की help से आप इसको plot कीजिएगा. So now take the value on distance axis means y axis. 2 meter, 4 meter, 6 meter, 8 meter, 10 meter. Okay, now plot this corresponding value. Let's after 1 second, object is at 2 meter. Okay, axis time axis हम time लेंगे और y axis हम क्या लेंगे? हम distance. और फिर next 2 second के बाद कहाँ पे बेटा वो? It is at 4 meter. Next 3 second के बाद कहाँ पे वो? यहाँ से plot करेंगे तो वो 6 meter. Again यहां से कौन सी क्या लेंगे हम? टाइम. और यहां से क्या लेंगे हम? डिस्टेंस. ओके, नेक्स्ट आफ्टर 5 सेकेंड इट इज एट 10 मीटर. ओके, वी विल गेट इंफॉर्मेशन लाइक दिस. सो व्हाट विल हैपन व्हेन वी ड्रॉ दिस पॉइंट लाइन? सो वी ऑब्टेन ए स्ट्रेट लाइन. सो वी गेट ए स्ट्रेट लाइन. अगेन इट इज ए स्ट्रेट लाइन. अगेन इट इज ए स्ट्रेट लाइन. अब स्ट्रेट लाइन तो पहले ग्राफ में दी थी हमारे पास. स्ट्रेट लाइन तो पहले ग्राफ में दी है, बट वो स्ट्रेट लाइन कहां पे है? पैरेलल टू द टाइम एक्सिस. अगर यूनिफॉर्म मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन में इक्वल टाइम इंटरवल के अंदर इक्वल डिस्टेंस अगर ऑब्जेक्ट ट्रेवल करता है तो वो यूनिफॉर्म मोशन होता है. और किस तरह का ग्राफ आया उसके अंदर जब हमने प्लॉट किया, तो किस तरह का ग्राफ हमारे पास आया? इट इज ए स्ट्रेट लाइन. तो बेटा यहाँ पे दोनों में पहली लाइन सेम है, इट इज ए स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन, बट इट इज पैरेलल टू द टाइम एक्सिस. इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम द ओरिजिन. कहां से स्टार्ट हो रही है? स्टार्टिंग फ्रॉम द ओरिजिन. ठीक है, तो या दूसरे वर्ड्स में हम कह सकते हैं, देखिएगा ये किसके साथ इंक्लाइंड है. यस, मैं इंक्लाइंड वर्ड यूज कर रहा हूँ. इंक्लाइंड का मीनिंग क्या होता है? जब एक लाइन दूसरे लाइन के साथ इस तरह से किसी एंगल पे हो, दैट इज नोन एज द इंक्लाइंड. तो जो हमारे पास जो लाइन है, इट इज इंक्लाइंड विद द टाइम एक्सिस. टाइम एक्सिस के साथ इंक्लाइंड है, कोई ना कोई एंगल यहाँ पे बना रखा है. ठीक है, तो इसके लिए हम क्या कहेंगे? एसटी ग्राफ फॉर यूनिफॉर्म मोशन. ST graph for uniform motion is a straight line, inclined with the time axis, ठीक है? So ST graph for uniform motion is a straight line inclined with time axis. Inclined with time axis. That is the basic difference. फिर से देखिएगा बेटा, distance time graph is a straight line parallel to the time axis. Parallel to time axis. ठीक है, इसको बड़े ध्यान से आपने याद रखना, लो मैं complete लिख देता हूँ. Parallel to time axis. Parallel to time axis. ठीक है, क्योंकि यहाँ पे confusion हो सकती है. अगर आप दोनों में same लिखते हैं, दोनों same नहीं है. रेस्ट के लिए पैरेलल टू द टाइम एक्सिस है और
ST graph for uniform motion is a straight line inclined with the time axis. Time axis is यहाँ पे inclined है, ठीक है? That is the basic difference between object at rest and object in uniform motion. तो फिर से देखिएगा बेटा क्या है uniform motion के अंदर. Uniform motion तब कहा जाएगा जब object equal time interval में equal distance travel करेगा. और simple mathematically हमने इसको plot किया है. Plot किया तो कैसी line आई? It is a straight line. It is a स्ट्रेट लाइन बट इंक्लाइंड विद टाइम एक्सिस. टाइम एक्सिस का भी इंक्लाइंड है, यानी कि यहाँ पे कोई एंगल बना रही है वो, ठीक है? पैरेलल नहीं है, फर्स्ट केस में पैरेलल थी. तो इंक्लाइंड विद द टाइम एक्सिस. तो एसटी ग्राफ फॉर यूनिफॉर्म मोशन इज ए स्ट्रेट लाइन इंक्लाइंड विद टाइम एक्सिस. अगेन द रिवर्स क्वेश्चन कैन बी आस्क. द क्वेश्चन विल बी लाइक दिस. इफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन इंक्लाइंड विद टाइम एक्सिस, which type of motion is this? Then it is a uniform motion. The second question can be asked like this. Draw distance time graph for uniform motion. Draw distance time graph for uniform motion. So you have to draw this graph and it will be a straight line. So you have to write like this. Distance time graph for uniform motion. So, ST graph for uniform motion is a straight line